ये है रेड गियर का कीबोर्ड, MK853 मैकेनिकल कीबोर्ड है और ये RGB लाइट के साथ आती है। तो इसका वेट, ये प्रोडक्ट नेम हो गया, और शैडो ब्लेड है इसका ये की। इसमें डबल शॉट का है, कैप्स लॉक और विंडोज़ लॉक का भी इसमें ऑप्शन दिया गया हुआ है। और ये ब्लू इसका ट्रिगर के साथ आता है, ये ब्लू स्विच के साथ ये आता है। चलिए हम लोग इसको ओपन करके देख लेते हैं। चलिए देख लेते हैं बॉक्स के अंदर क्या है। ये की को निकालने के लिए ये दिया गया हुआ है। ये कीबोर्ड हो गया, इसके साथ ये यूजर मेनू, रेड गियर का स्टिकर, और ये साथ में इसके लगाने के लिए दे रहा है एक्सटेंड, आपको कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, प्लास्टिक का है। चलिए इसे साइड में रख के इसे ओपन करते हैं। ये गोल्ड प्लेट दिया गया है इस पे, गोल्ड का। वायर भी अच्छा है और ये क्लिकी। पीछे देख लेते हैं तो इसके ये पीछे इसका प्लास्टिक बॉडी है और बाकी ये मेटल के आगे दिए गए हैं। इसका वेट अप्रोक्स 1 kg के अप्रोक्स है, 1 kg। और यहाँ पे साउंड के भी ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ से आप पॉज, देखिए यहाँ पे पॉज के लिए इसको प्रेस करेंगे तो ये पॉज हो जाएगा, प्रेस से पॉज हो जाएगा। और ये साउंड डाउन के बटन है। और ये यहाँ से विंडोज़ लॉक के लिए भी एक स्पेशल बटन दिया गया है। इसका क्लिकी साउंड है बहुत ही। चलिए दोस्तों, अब इसके अनबॉक्सिंग दूसरा पार्ट में हम बताएंगे इसके कैसे इसका RGB वर्क करता है। फिलहाल इसका ये देख